आउ़ुम वरम वर्क आर एस एस के हवाले से पिछली वीडियो में मैंने उसकी फाउंडेशन उसकी सब ऑर्गेनाइजेशन और उसके स्ट्रक्चर के ऊपर डिस्कस की थी और थोड़ी सी हिस्ट्री बताई थी उस हिस्ट्री को आज कंप्लीट करेंगे और इस हवाले से जो पढ़े लिखे हिंदुस्तान के यानी भारत के हिंदू हैं वो इनसे क्यों चढ़ते हैं इसके बारे में भी बात की जाएगी जो लोग भी फ्री मैस को और एलिमिनाटीज की बेसिक्स को जानते हैं चाहे उनके पास बुनियादी मालूम क्यों ना हो वो इस RSS की इन पढ़तों को समझ चुके होंगे कि जो मैंने पिछली वीडियो में डिस्क की थी कि अगर आर को हम प्याज समझ लें और इसकी जो मुख्तलिफ फाउंडेशन हैं उसको अगर हम उसकी परतें समझ लें या उसकी जो अंदर ऑर्गेनाइजेशन उसकी नीचे काम कर रही हैं तो जितने प्यास के छिलके उतरेंगे समझ लीजिए कि वो ऑर्गेनाइजेशन डिस्क्लोज होती जाएंगे जितनी आप ऑर्गेनाइजेशन को डिस्क्लोज करेंगे उतनी आपको ज़्यादा बात समझ में आएगी यानी आप उसकी कोर के अंदर जाते रहेंगे मगर ये कोर इस तरह इन्होंने फाउंड की है कि इसको समझने के लिए अच्छा खासा पढ़ा लिखा बंदा भी कंफ्यूज हो जाएगा ये पूरी बेसिस वही है जो कि इंटरनेशनल शैतानी तनजीमें फ्री मेसनरी और फ्री मेसनरी की सब क्लॉज एल्यूमिनाइटी या इस तरह की दीगर जो उसके नीचे काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशन हैं और उनके भी सब ऑर्गेनाइजेशन होती हैं और उनकी भी सब ऑर्गेनाइजेशन होती हैं ये बिल्कुल उसी तरह काम करती है पिछली वीडियो में मैंने आरएसएस की कोर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ चीधा चीधा डिस्कशन किया था जो कि एक आम इंसान को भी समझ आ जाए तो जिसने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो इस वीडियो को जाके देख ले और इस वीडियो का लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन में भी एंड स्क्रीन पर भी और टॉप ऑफ द पिन कमेंट में भी दे दूंगा तो वो जिसको शौक है तो वो जाके उस आर की बुनियादी मालूम को समझ ले आर एस एस को डॉक्टर राम बलराम हेडगेवार ने 1925 में बनाया था और ये सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के लिए थी हिंदू मर्द इसके ही मेंबर होते थे और आज तक हिंदू मर्द ही इसके मेंबर होते हैं उन्होंने ये ऑर्गेनाइजेशन अंग्रेज साम्राज्य के सितम के खिलाफ बनाई थी कि हिंदू उसका मुकाबला कर सकें डॉक्टर हैडगोवार अपनी जिंदगी में कभी नहीं चाहते थे कि आर सियासत के अंदर दाखिल हो और इसीलिए आर 1940's से पहले पहले तक सियासत में कभी कांग्रेस के साथ भी नहीं खड़ी हुई बल्कि वो एस एन NGO के तौर पर हमेशा से काम करती रही डॉक्टर हैडग्वार की जिंदगी में 1930 में डॉक्टर हैडवार जो कि आरएसएस के बानी थे उन्हें जाने का मौका मिला बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जहां पर उनके एक पुराने दोस्त डॉक्टर मदन मोहन मालेवय बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के करता धर्ता थे उनसे उनकी वहाँ मुलाकात हुई और पंडित मदन मोहन ने डॉक्टर हेडगुवार को इस संघ का यानी आरएसएस की एक ब्रांच खोलने की इजाज़त उस यूनिवर्सिटी में दे दी वहीं इनके जरिए इनके रेफरेंस से इनकी मुलाकात गोलवालकर से हुई जिसके बारे में मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एमएससी फाइनल के स्टूडेंट माधुराव शिवराव गोलवालकर एक बहुत तेज जहन रखते थे और डॉक्टर हैडगोवार को वो बड़े पसंद आए और गुलवालकर डॉक्टर हैडगवार की स्पीच से मुतासर हो ही चुके थे जिसके बाद उन्होंने संख में यानि आर एस एस में शमूलियत का फैसला किया और बहुत ही जल्द वो डॉक्टर हैडगवार की आंखों का तारा बन गए थे गुलवालकर की एक खूबी ये थी कि वो स्टूडेंट होने के साथ साथ उसी हिंदू यूनिवर्सिटी में वहाँ के स्टूडेंट्स को पढ़ाते भी थे इसीलिए उनको जूनियर स्टूडेंट्स उनको उस्ताद का दर्जा मानते थे यानी उन्हें गुरु कहते थे और गुरु जी के नाम से ये बहुत मशहूर थे और इनकी बड़ी इज्जत की जाती थी 1938 के बाद डॉक्टर हेडग्वार बीमार रहने लगे थे और अपनी मौत के एक दिन पहले उन्होंने एक पर्ची डॉक्टर गुलवालकर को दी जिसमें उसमें उन्होंने तहरीर किया मैं 1940 की बात बता रहा हूँ जिसमें उस पर्ची में तहरीर था कि आर एस एस की कमान अब गोल संभालेंगे आर एस एस की कमान शिवराव गोलवालकर के हाथ में आने के बाद बहुत तेजी के साथ दिल्ली कोलकाता चेन्नई और लाहौर में इसकी शाखें खुल जाती हैं बजाहिर तो ये बहुत तेज तरक्की थी जिससे आम हिंदू बहुत खुश हो रहे थे मगर साथ साथ ताकत के ऐवानों में जो कि यहाँ के लोकल लोग थे और ताकत के ऐवानों में बैठे हुए थे जिसमें मुस्लिम लीग भी शामिल थी और कांग्रेस भी शामिल थी इनकी इस तेज़ी से तरक्की को देखते हुए उनको शक गुजरने लगा कि किस तरह एक अंग्रेज़ सरकार की सख्त हुकूमत में, जिसने म सतम के पहाड़ ढाए हुए थे इस हिंदुस्तान रीजन के अंदर उसमें ये आर एस एस इतनी तेजी के साथ कैसे तरक्की कर रही है जबकि इनके पास फंडिंग भी नहीं थी उस वक्त करमचंद गांधी ये तमाम स्टोरी को समझ चुके थे मगर सियासी मसल के तहत खामोश रहे मगर इसका इजहार उन्होंने मुख्तलिफ मौकों पर अपने ही साथियों के साथ किया आर एस एस के वानी डॉक्टर राम बलराम हैडोवर अपनी जिंदगी में ही हिंदुत्व के नज़रिए से जुड़े हुए विनायक दामोदर सावरकर की सोच विचार से सौ फीसद मुतफक थे और इसी खास बुनियाद के ऊपर गोलवालकर भी डॉक्टर हैडगोवार के साथ आके जुड़े और अपनी तेज़ दिमाग की वजह से उनकी नजरों में भी आ गए और उन्होंने आर एस एस की कमान उनसे ले ली अब ये पर्ची का क्या मामला था इसके क्या गावा थे नहीं मालूम डॉक्टर हैडग्वार और गुलवालकर दोनों एक मुतफ़ नज़रिए पर भी कायम थे कि तिरंगे को कभी भी उन्होंने एक्सेप्ट नहीं करना था इसीलिए डॉक्टर हैडगोवार ने बहुत पहले ही अपने आरएसएस के झंडे को गुरु का दर्जा दे दिया था जो कि आज तक उसको गुरु माना जाता है ये दोनों यानी डॉक्टर ग्रेवार और गुलवालकर तिरंगे के खिलाफ थे और इसका सबूत इनकी मुख्तलिफ वक्तों में दिए गए बयान हैं जो आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं जिसका एक सबूत इंडिया के एक मशहूर राइटर धरिंदर झा अपनी किताब में लिखते हैं कि डॉक्टर हिडगवाल ने 21 जनवरी 1930 को अपनी तमाम ब्रांचेस में खत लिखा था और उसमें ये ताकीद की थी कि उनकी किसी भी ब्रांच पे तिरंगा नहीं लहराया जाएगा बल्कि भगवा झंडा ही लहराया जाएगा और के इस बात को डिनाय करना आरएसएस बस में नहीं है क्योंकि वो लेटर रिकॉर्ड का हिस्सा है। आरएसएस ने 1947 से पहले कभी भी हिंदुस्तान की आजादी के तहरीक में हिस्सा नहीं लिया और तमाम के तमाम राइटर्स जिनका ताल्लुक आरएसएस से नहीं है वो सबूत के तौर पर बहुत सारे रेफरेंसेस देकर ये साबित करते हैं अपनी अपनी किताबों में कि आरएसएस हिंदुस्तान की आज़ादी में कहीं से भी शरीक नहीं थी और ये बात हिंदुस्तान के तमाम के तमाम हिस्टोरियंस जो ए कैटेगरीज़ के हैं गुलवालकर के बयान बतौर सबूत बतौर प्रूफ अपनी किताबों में लिख के आवाम के सामने रख देते हैं और इन्हीं मशहूर हिस्टोरियंस की अक्सरियत में से कुछ राइटर्स अपनी किताबों में ये भी लिखते हैं कि जब भी अंग्रेज सरकार के ऊपर प्रेशर मेंटेन हो रहा था जंग अजीम के वक्त में या वर्ल्ड वॉर टू के वक्त में और यहाँ पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग जिस वक्त उनके ऊपर प्रेशर बनाती थी तो उस वक्त गैर महसूस अंदाज में ये आर एस एस थी जो कि उस वक्त गोलवालकर के अंडर में थी वो गैर महसूस अंदाज में इस अंग्रेज सरकार को रेस्क्यू कर जाती थी 1940 के बाद गोलवालकर की निगरानी में आरएसएस जिस तरीके से मूव हो रही थी और जो स्ट्रेटजीज़ उसके अंदर अप्लाई होना शुरू हो गई थी जो कि डॉक्टर हैडोर की आर के अंदर नहीं थी और उनकी मौत के बाद गोलवालकर ने इसको एक नई शक्ल दे दी थी इसके ब्लू को गांधी जी 1942 तक मुकम्मल तौर पर समझ चुके थे क्योंकि कांग्रेस ने उस वक्त भारत छोड़ो के नाम से एक मूवमेंट खड़ी की थी और आरएसएस ने उसमें क्या किया था वो एक तारीख का हिस्सा है क्योंकि आरएसएस ने उसमें बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं किया था बल्कि उसके अंदर भी अंग्रेज सरकार को रेस्क्यू किया था उस वक्त मुस्लिम लीग भी भारत छोड़ो का हिस्सा नहीं बनी थी जिसके ऊपर हमारे यहाँ के लिबरल कम सेक्युलर टाइप के जितने भी हिस्टोरियंस हैं वो आजम के ऊपर ब्लेम गेम करते हैं कि कैदे आजम उस इस तरीके का सिक्योरिटी बने थे और अंग्रेज सरकार को निकालने में कांग्रेस की क्यों मदद नहीं की थी वो एक बहुत अहम स्ट्रेटजी थी कैद आजम की जिसको ये लोग हमारे यहाँ लोकल पाकिस्तान के हिस्टोरियंस समझना नहीं चाहते बल्कि वो अपनी रट लगाए रखते हैं कि उन्होंने क्यों इनका हिस्सा नहीं दिया था हालांकि वो अंदर से जानते हैं कि क़ायद अजम अगर वो इनका साथ देते तो बहुत सारे मामला ऐसे खड़े हो जाते आने वाले वक्तों में जिसमें पाकिस्तान बनना नामुमकिन हो जाता कायद अजम मोहम्मद अली जिना ने भारत छोड़ो की उस मूवमेंट के अंदर हिस्सा ना लेकर बड़ी जहानत का और सबूत दिया था वो एक अलग मामला है उसको मैं अपनी चलती हुई सीरीज जो कायद अजम रहमत की जिंदगी पे मैं बना रहा हूँ उसका जब मैं पॉलिटिकल मामला जो कायद अजम रमत आई की जिंदगी से जुड़े हुए हैं मैं वहाँ पर खुलकर बयान करूँगा जिसने भी कैद अजम की सीरीज़ को देखना है जो उनकी इस वक्त सिर्फ और सिर्फ निजी जिंदगी पर चल रही है तो वो मेरे इस चैनल पर जाके देख सकते हैं जो कि अभी इस वक्त ऑन गोइंग है कायदेजम की निजी जिंदगी के एंड के बाद उनकी मैं पॉलिटिकल लाइफ के ऊपर डिस्कस करूँगा क्योंकि मैंने निजी जिंदगी और पॉलिटिकल लाइफ दोनों को अलग अलग करके लोगों के सामने पेश करना है क्योंकि ये एक गडबड़ बना के जिंदगी के पहलू क़ायद अजम के लोगों के सामने पेश किए जाते हैं जिसमें एक आम इंसान वैसे ही कंफ्यूज हो जाता है और बीच में उनके ऊपर तहमतें इतनी हैं तो उन तोहमतों को उन गिलाजतों को साफ करने के लिए हमें ये दोनों जिंदगी अलग अलग करनी पड़ेगी उनकी निजी जिंदगी और उनकी पॉलिटिकल लाइफ तभी लोगों के सामने खुल के उनकी शख्सियत नज़र आएगी बरतानिया की हुकूमत के ख़िलाफ़ होने वाले मजम्मती इजलासों समेत कई मकाम पर जहाँ भारत की आज़ादी और बरतानवी हुकूमत को कमज़ोर करके चोट मारी जा सकती थी वहाँ आर एस एस कांग्रेस के साथ खड़ी ही नहीं होती थी जिसे उस वक्त भी डॉक्यूमेंट किया गया और आज भी कई भारतीय राइटर्स इस पर लिखते हैं और सबसे अहम इस मामला में गलवालकर के वो तमाम बयान जो कि भारत छोड़ो तहरीक के वक्त मौजूद थे वो हमें इस तारीख में मिल जाते हैं जिनसे डिनाई कर ही नहीं सकते हैं और इस मामले में अब आज की आर डिफेंडिंग पोजिशन में नजर आती है जो कि उससे पहले कभी नहीं थी यानी एडवानी से पहले तक इस मामले पे बिल्कुल खामोश रहते थे मगर अब मोदी के वक्त में इस मामले के ऊपर वो डिफेंडिंग पोजीशन पर आ चुकी है धरेंद्र झा एक बहुत मशहूर इंडियन राइटर हैं जो अपनी किताब गोलवालकर द मिथ बिहाइंड द मैन में लिखते हैं आर की बुनियाद हिंदुत्वा पर थी जो हिंदुओं को यह बताती थी कि हिंदुओं के सबसे बड़े दुश्मन मुसलमान हैं ना के सरकार एक और भारतीय मशहूर राइटर नीलंजन मखोपाध्या जो मशहूर साहफी भी हैं वो अपनी किताब आर एस एस ऑफ द इंडियन राइट में लिखते हैं आर एस एस का नजरिया और गोल बरतानवी साम्राज्य से आजादी हासिल करना बिल्कुल भी नहीं था इसकी बुनियाद हिंदुओं की इस्लाम और ईसाई मजहब से मुकाबले पर मजबूत करने पर खड़ी की गई थी आर एस एस का टारगेट अंग्रेजों को भारत से निकालना हरगिज भी नहीं था बल्कि हिंदू समाज को एक जगह इकट्ठा करना और इन्हें एक आवाज में बोलने के लिए तैयार करना था 30 जनवरी 1948 में आर एस एस पर पहली बार पाबंदी उस वक्त लगाई गई जब उनका एक ट्रेन मेंबर में ट्रेन के ऊपर जोर दे रहा हूँ और ये ट्रेन मेंबर एक करोड़ से जायद हैं आज की तारीख में एक ट्रेंड मेंबर नाथूराम गोडसे जो कि उस वक्त एक सीनियर इंटेलेक्चुअल वर्कर की पोजीशन पर था उसने गांधी जी को असेसिनेट कर दिया था यानी उनको कत्ल कर दिया था और इस कत्ल के बाद यानी गांधी जी के मर्डर के बाद आरएसएस ने नाथूराम गोडसे को खुद ही डिसोन कर दिया था और पिछली वीडियो में आप एक आरएसएस के मुनहरफ मेंबर का इंटरव्यू देख चुके हैं जिसने ये कहा था गले में मालाएं पहनाई गई भगवा गई तिलक लगाए गए और हम बिल्कुल आत्म बलिदानी दस्ते की तरह बन गए थे हम। इसने एक लफ्ज यूज किया है फिदाई यानी के सुसाइड अटैकर बचपन से ही जब इनका ब्रेन वॉश किया जाता है तो इनके अंदर ये सुसाइड अटैक का मामला ऐसे ही पनप जाता है और नाथूराम गोडसे वैसे भी इनका इंटेलेक्चुअल डिस्कशन वाला मेंबर था और सीनियर पोजीशन पे था तो उसका दिमाग कहाँ तक जा रहा होगा इसको कहने की बताने की समझाने की ज़रूरत ही नहीं है किसी भी मज़हब में ब्रेन वॉश अगर कर दिया जाता है मज़हब के मामले को लेकर चाहे वो इस्लाम ही क्यों ना हो तो होता यह है कि उस मज़हब के जो नॉन प्रैक्टिसिंग या प्रैक्टिसिंग अफराद होते हैं वो अपने ही मजहब के इस फंडामेंटल किस्म के लोगों से या उनके शर से मुतासर हो जाते हैं इसको मैं इस तरह वजाहत दे सकता हूँ कि कोई भी नॉन प्रैक्टिसिंग मुसलमान हो या प्रैक्टिसिंग मुसलमान हो और वो अपनी ज़िंदगी की नॉर्मल रूटीन में चल रहा हो तो वहाँ पर अगर कोई फंडामेंटल मुसलमान घुस जाए और उनके ऊपर तनकीद शुरू कर दे और अपना शर फैलाने लगे तो उससे नॉन प्रैक्टिसिंग मुसलमान और प्रैक्टिसिंग मुसलमान दोनों मुतासर हो जाते हैं क्योंकि उस फंडामेंटल के जहन में यह होता है कि जी वो बेस्ट है मगर आगे वाले जो हैं वो बिल्कुल इसी तरह आरएसएस की जो आइडियोलॉजी थी उसके इंटेलेक्चुअल मेम्बर हमेशा से फंडामेंटल थे और उसकी वजह से एक आम हिंदू भी मुतासर हो जाता है जो चाहे प्रैक्टिसिंग हिंदू हो या ना हो तो नाथुराम गोडसे ने वही किया जो उसके दिमाग में भरा गया था और जो दूसरों के वो भर रहा था गांधी जी की के बाद गुलवालकर जो कि आरएसएस के उस वक्त हेड बन चुके थे थे आरएसएस के कर्ता उन्हें फौरन अरेस्ट किया गया और इस मामले में सरदार पटेल का बड़ा सख्त मौकाफ रहा था कि गुलवालकर को सख्त सजा दी जाए जबकि दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने गुलवालकर के ऊपर बड़ा हल्का हाथ रखा हुआ था ठीक डेढ़ साल के बाद 11 जुलाई 1949 में आरएसएस के ऊपर से बिना किसी शर्त के बिना किसी दबाव के पाबंदी उठा ली गई वो भी नेहरू गवर्नमेंट की तरफ से और इसके तमाम गिरफ्तार मेम्बरान बशमूल गलवालकर के छोड़ दिए गए और ये कह दिया गया कि इनके ऊपर से कोई सबूत नहीं मिले कि ये बापू के कि गांधी जी के मर्डरर हैं या इनकी तरफ से कोई आइडियोलॉजी गई थी या इनकी तरफ से कहा गया था कि इन्होंने इनको एसेसिनेट करवाया है मगर ठीक तीन महीने के बाद यानी आरएसएस पे पाबंदी उठने के ठीक तीन महीने के बाद नाथूराम गोडसे को हरियाणा की अम्बाला जेल में पंद्रह नवम्बर 1969, 1949 में फांसी दे दी गई और गांधी जी के इस मर्डर के ऊपर वक्त के साथ साथ आरएसएस के मेम्बर जो कि अब हजारों में नहीं लाखों में नहीं बल्कि करोड़ से ऊपर की तादाद में है भारत के हर उस ताकत पर हल्कों में जाकर बैठ चुके हैं जो कि रियासत का हिस्सा होते हैं रियासत के लिए कान नाक और जुबान समझे जाते हैं जैसे कि ब्यूरोसी मीडिया फिल्म इंडस्ट्री सियासत बिजनेस पुलिस फौज इंडस्ट्रीज और इंटरनेशनल थिंक टैंक्स और आने वाले वक्त में भी इन्हीं की सपोर्ट से आर एस एस के मेम्बर्स जिनका दावा हमेशा से ये था कि उनका सियासत से कोई वास्ता नहीं है अब तक इनके तीन एक्टिव मेंबर्स प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं जबकि आर एस एस की दीगर फाउंडेशन के मंबरान और उसकी सब फाउंडेशन के मम्बरान ताकत के ऐवानों के मुख्तलिफ हिस्सों में आज बैठे हुए भी नजर आ रहे हैं और वहां से हिंदुत्वा के नज़रिए को सपोर्ट भी कर रहे हैं ये तमाम एक्टिव मम्बरान जिसके अंदर खवातीन भी शामिल हैं बेमी ताकतों के आशीर्वाद से जिसमें नंबर एक फ्री हैं उनके आशीर्वाद के साथ भारत के आम लोगों के सर के ऊपर बिठा दिए गए हैं और मेरी बात ये वक्त साबित करेगा कि हिंदुस्तान के अंदर किसी भी सूरत में वोटिंग सिस्टम अब काम नहीं करती है ये बात मेरी वक्त साबित करेगी क्योंकि ये तमाम फैसले आते हैं जनवरी 1948 में गांधी जी और सितंबर 1948 में मोहम्मद अली जिना ये दो टॉप के चमकते हुए सितारे रहनुमा जिनसे अंग्रेज साम्राज्य भी घबराता था पार्टीशन के अगले चंद माह में जिस तरह इस दुनिया से रखसत हुए हैं इन दोनों चमकते हुए रहनुमाओं की, मौत के बाद, उस वक्त की और जो के दोनों तरफ थी उन पर ये सवाल खड़े हो जाते हैं कि इन दोनों की मौत के बेनिफिशरी कौन लोग थे हर अकल और शऊर रखने वाला इंसान जो कि आज इतना वक्त गुजरने के बावजूद थोड़ी सी भी अकल और शूर रखने वाला फ़र्ज जो कोई तारीख से ज़रा सी भी मुंसियत रखता है और जानता चाहता है कि ये मामला क्या हुआ था अपने दिमाग के थोड़े से घोड़ों को दौड़ा दे तो उसको अब समझ में आ जाना चाहिए कि ये क्या हुआ था ये कैसे ऐसे चले गए बज़ाहिर नेहरू की पॉलिसीज़ बड़ी ज़बरदस्त थी हिंदुस्तान के लिए मगर उसके दूरस्थ नतज क्या थे वो सबके सामने हैं बिल्कुल इसी तरह लियाक़त अली खान रमत ने जो कुछ पाकिस्तान के साथ किया तारीख़ में सच बहुत कड़वे होते हैं जिसको बहुत सारे लिखने वाले नहीं लिखते हैं मगर जहाँ लिखे जाते हैं उनको हजम करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि तारीख में सच सामने आ ही जाता है ये थी आर के बारे में डिटेल इसकी मज़ीद डिटेल भी है जिसको मैं फिलहाल डिस्कस करना नहीं चाहता क्योंकि बहुत लंबी लंबी वीडियोस हो जाती हैं और लोग देखना पसंद नहीं करते लंबी वीडियोस को दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने मुझे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है काइंडली वो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि तारीख के हवाले से मैं आपके सामने वो चीज़ निकाल के लेकर आता हूँ जो आपने शायद सुनी भी नहीं होगी और उस पर गुफ्तु नहीं की जाती मसलहत के तहत और मेरी दरख्वास्त उन लोगों से है जो तारीख से मोहब्बत करते हैं और वो अगले को जानते हैं कि हाँ ये भी तारीख शौकीन है उसको मेरी वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड कर दिया कीजिए क्योंकि ये तमाम वीडियोज़ में सिर्फ अपने शौक़ की वजह से बनाता हूँ और मैं चाहता हूँ कि अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें में वीडियो की शक्ल में छोड़ जाऊँ चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा कमेंट्स ज़रूर दिया करें और अगर आपके पास कोई ऐसी बात है जो मेरी बात के खिलाफ हो तो हवाले के साथ मैं फिर कह रहा हूँ हवाले के साथ रेफरेंस के साथ आप प्लीज़ इसके कमेंट्स बॉक्स में लिखा करें मगर हवाला ज़रूरी है सुनी सुनाई पे नहीं अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा व रहमतुल्लाह